जब सीता जी को बनवास दे दिया गया और लक्ष्मन उनको जंगल में छोड़कर चले गए तो वो रो रही थी आश्रम के पास जहां वालमी की रहते थे उस आश्रम के पास वो रो रही थी उनकी रोने के आवाज सुनकर वालमी की जो अपने आश्रम में संध्यवंदन करने के लिए प्रत्यकाल उठे थे वो सूचते हैं कौन है जो वेदना की मूर्ति का आकार बनकर श्रमणपत से चागया है हृदय पर गुरुभार बनकर गान सुन खगवरंद का जब पूरु में उशा सजी है प्रेरना की जोति की नवशक्ति की विना बजी है मेदिनी श्रंगार रत्व तजकर चिरंतन मुलान छाया विकस्ती मन्जुल कली यो पूछती अलि कौन आया पूछती मारुत सुरभी से पकड आचल नवल लतिका तू सुमखी मुझको बता जा शोत क्या उन्मुक्त गतिका वेदनाओं से घिरी गुट्ती हुई पर एक वाणी कह रही है विश्व नाचे पर दुखित है एक तुराणी तू लगा सिंदूर उशा की दिशा के शाम घन में मधुन में जा तू चली जा है नवुत्सा मन में युग पुरुष की महिशी मंदा कीनी कमलनी जनक उरकी साधना की मूरती निश्चल स्नेह छवी अनुराग पुरकी ए अवद पुर के मुकुट में खचित उज्वल तारिकासी राज माता के भुवन की मधुर छवी प्रियसारिकासी कीर्थ की कमनीयते हे राम उर उत्सा वर्धिनी पतिवरते हे वंदनीया व्यतित मन मिश्वास मर्धिनी मलान वसना स्री रहित मुक्चंदर पर काली घटा क्यों? मलान वसना स्री रहित मुक्चंदर पर काली घटा क्यों? युग विलोचन में तरलता आंसुओं की ये छटा क्यों हाई कल दारून तिता की आग में लंका जली है मैथिली आधार किस संग्राम का बनने चली है कुराम की कोपागनी में अब कौन सा मदुवन जलेगा युद के विश्वरक्ष में फिर कौन सा विश्वलेगा फिर लखन के तीर किस की मान का सिंदूर धोकर रुद्र माला को सजाएंगे विहस्ते सिर्प रोकर आज फिर किस ग्रीव पर रमिनंद का द्रड़ पाश होगा हेसम की इन आजवों से कौन सा नव नाश होगा रोकलो रोकलो इन आजवों की प्रले में जक्का विसरजन रोकलो इन हिचकियों में रोद्र का निसीम दर्शन पर्थम तो इस शांतिरत के चक्र ही गति ही दुर्बल क्रांति के शर्थ से हुए हैं अश्रिवयत श्रमित निर्बल अन्गुती अलकें उड़ाकर शक्ति की गति को नम ओडो रोक लो इन नागिनों को शांति की सिंवान नत ओडो श्रमित उतर देती हैं व्यंग वचनाव अली से हुए शक्ति मुनिवर्स हो चुकी है शोरी जिसके साथ था स्वर्जान की वे खो चुकी है वे उपेक्षित है स्वयम जो विश्वक सुक संचार थी कल डूबती है दुख उदद में पोत की पतवार थी कल शिव धनुष की ड मन की वाटिका भरपूर थी कल लादिया पतजार उसमें हाय संशे के पवन में स्निक्द सौरुब की मजूशा त्याग दी फूले सुमन में मूख मन की वेदना पर धुल गई अश्रु दुझ दुशगरी निश्य अश्रुकन से प्रान से थी आनप्यारी डिग गया विश् प्रान से उर्मिले अनुरागी नी उर्सने सरिता की तरल छवी विलग हो तुल से सरलते करुंडस प्लावी धर्दे कवी मेरही अनुगामी नी वन में न समझी थी विरे पल वेदना जानी न तेरी है उसी का उचित प्रतिफल भूमी जा जा आज वसुदा में समाहत भागी नी तू तरणकुल की तालसम युत वीन कुछ सित राजनी तू भाग का अभिशेक विदिने वक्र रेखा से किया है क्या जिहो मुझको भला क्या वर दिया क्या वर्दिया है वेदना बढ़ भागिनी मुझको बता क्या कर्म मेरा भागिरत की डोर तव कर तू बता क्या धर्म ते धर्म मेरा नयन नव का नीर निर्जर बन हर्देगिरी से बहा है मूर्त्व कर मन की विथा को प्राण ने प्रतिफल कहा है त्रशित युक की मांग शोनित का मिला वर्दान मुझमे प्राण हूं प्रण हूं विजय पा घुट रहा अभी मान मुझमे विजय तू इतनी कृतगनी सप्न में आभास था क्या युद का उपमे केवल प्राण को विश्वास था क्या रण नहीं प्रण लो कि जीवन प्राण में प्रतिफर कैसा मत्यविहिना गति नहीं विश्वासमेश्वासमे अवरोद कैसा वालमी के साथ आश्रमिश्टा चली जाती है और फिर वहां वो वहां के पेड़ पोदों की देख भाल करती है कहता है धवल वस्त्र कटिपर वहनवारी घट जो धवल वस्त्र कटिपर वहनवारी घट जो चली जोत्सना सी चुतरु के निकट जो विकस्ते कमल सा बदन स्नेह लेखा, विहस्ते अधर स्पष्ट संतोश रेखा उड़ी क्रश्नल के निशाया निशा भ्रम, उठी मौनपल के दिवा कर दिशा भ्रम पठिक शुब्र जोतिर्मई भाव प्रतिमा, लिये प्रात घनसी ललितवर अरुणिमा चली तो दिशायं चली साथ स्वरब, बढ़े पाद पलव बढ़ा साथ में नव मुदित ओसकण छूलिये पाद पावन, विहस्ती उशा मिल गई साथ सावन परसपा उठे जूम दुर्मडाल तन्मे, प्रकरति का प्रवर्ति से मनोरं समन्वे पुलक गात पाटल पकर स्नेह आचल बुदित मान मानो मिला सुख ही माचल हटी बाल सा पट पकड कर अडा है विवव विश्व का नत नयन हो खडा है खड़ी हैं जनक जा सुधा सी सदय हो प्रकरति कह गई मूख भाशा हृदे को भवन बन गया चार क्षड में निराला रुचिर कल्पना मूर्त पीउच ढाला किलकते मर्दल बाल छोने म्रगोने नयन से कही बात सुन ली द्रगोने जगी मा जगा विश्व कासने हिसारा लिया आंक में बाल बर्कर पसारा अकत तीवर गतिमान पक्षी समय का जलद की चपल चंचला से हिर्दे का विहग पंख में वेग मन सा प्रबल है प्रणे मांद पग में उड़ा ये प्रबल है यवनी का प्रकरति की उठाता गिराता पलों में स्रजन विश्व ख्षण में मिटाता महाशक्त लेकर सबल वज्र कर में समाले मलैसा ब्रदुल राग स्वर में उड़ातो परीदी ने स्वयम बार्ग छोड़ा सतत प्रेणाने कठें द्वार तोड़ा